करीबन 16000 मीटर की जमीन जो है राज्य शासन ने मीरा भाईंदर महानगर पालिका को सर्वधर्मीय शमशान भूमि कब्रिस्तान और दफन भूमि के लिए वैसे ही जो घर में प्राणी मित्र संगठन की मांग की थी घर में जो पाले जाने वाले डॉग्स है है कैट्स उनके लिए एक का व्यवस्था होना चाहिए और इस माध्यम से आ, राज्य शासन से माननीय एक नाथ शिंदे साहब ने मुझे 50 करोड़ का निधि दिया था उस निधि में से 50 15 करोड़ रुपए मैंने इस आ, दफन भूमि और कब्रस्त और स्मशान भूमि स्मृति उद्यान के लिए दिया था मगर इनवर्क परिसर में रहने वाले बहुत सारे ने बहुत सारे नागरिकों ने मांग की थी कि हमारे घर के सामने ये जो उद्यान है वो हो रहा है जो वो हो रही है हमारा इसके लिए विरोध है बहुत आंदोलन चल रहा है मतदान के ऊपर बहिष्कार करने का भी निर्णय लिया था तो लोक प्रतिनिधि के तौर पर मैं पिछले पंद्रह सालों से शहर का प्रतिनिधित्व कर रहा हूँ और ऐसे वक्त अगर लोक भावना की आ, कदर करना या उनका आदर करना मैं मेरा कर्तव्य समझता हूँ लोगों को जो चीज चाहिए वो तो देनी चाहिए और लोगों का अगर विरोध होना तो बिल्कुल नहीं करना चाहिए ऐसा मैं मेरा धर्म समझता हूँ मगर साथ ही में में देखिए शहर सभी जाति धर्म के लोग रहते हैं हाँ हिंदुओं की संख्या बहुत बड़े पैमाने पे है मगर यहाँ पे रहने वाले जो मुसलमान हैं लिंगायत समाज के लोग हैं जन धर्मगुरु जो है उनके लिए जगह लगती है पानी मित्र संगठन की मांग है दफन भूमि है तो इसके लिए भी जगह तो देने की जरूरत है अगर हमने कभी राज्य शासन को बेनती की तो राज्य शासन ने भाईंदर उत्तर परिसर में तीन नंबर का जो सर्वे नंबर है वहां पे भी एक जगह जो है हमें दी है तो वो जगह भी बड़ी है तो जो हमारे बाकी के समाज के लोग हैं, उनके लिए वो जगह पर्याप्त है इसलिए यहाँ का जो निधि है क्योंकि ये नागरी बस्ती में है वो जो तीन सौ बावन नंबर का जो सर्वे नंबर है वो नागरी बस्ती के बाहर है तो ये जो निधि है इसमें से कुछ निधि वहाँ पे वर्क किया जाएगा ताकि लोगों की सुविधा जो है सुविधा हो सके एक बात है कि जरा थोड़ा नागरी बस्ती से बाहर शहर के एक पे है मगर ठीक है सुविधा जो है सुविधा कहीं पर भी हो लोगों को मिलनी चाहिए ये व्यक्त में व्यक्त करता हूँ क्योंकि हमारे पास बहुत सारे समाज के लोग आए थे We oh don't जो कहना है वो भी हमें लोक प्रतिनिधि के तौर पे मानना पड़ेगा मैं हिंदू हूँ इसका मुझे बहुत अभिमान है मगर साथ साथ लोक प्रतिनिधि के तौर पे हर धर्म का सम्मान करना मैं मेरा कर्तव्य समझता हूँ इसलिए मैं यही चाहता हूँ कि यहाँ पे लोगों के विरोध के कारण ये जो शमशान भूमि शमशानभूमि जनरती वो नहीं होगी मगर हाँ मीरा भाईंदर में भाईंदर वेस्ट परिसर में तीन सौ बावन क्रमांक का जो आरक्षण है जो सर्वे नंबर है वहाँ पे ये जो राशि है वो निधि जो है वो वितरित की जाएगी सारे सारे सेवा सर्वे नंबर पर कई राजकीय नेता ने देखिए जो है राजनीति है राजनीति में कुछ लोग अपने अपने स्वार्थ के लिए कुछ ना कुछ करते रहते हैं वो तो उनकी दुकानदारी है वो तो तो चलने दो मगर मैं तो इस परिसर का विधायक हूँ इसी लोगों ने मुझे जो है विजय घोषित किया और एक दो हजार नहीं बल्कि एट्टी फोर थाउजेंड मार्जिन से मुझे विधायक के तौर पर अगर इन्होंने विधानसभा में भेजा है तो मेरा कर्तव्य बनता है लोगों की मांग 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 है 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 और और पूरी करना और इनकी पिछले एक हफ्ते से भटक भटक रहे ये तो सब सब लोगों की कोई स्वार्थ भावना नहीं उनके कर्तव्य के साथ साथ लोक प्रतिनिधि के तौर पर बाकी सभी धर्मों का जो काम है वो करना भी मैं आ, मेरा फर्ज समझता हूँ सब लोगों ने यही कहा है� जो है वो चीजें फैलाने की कोशिश की मगर बेचारे लोग जो है हमारे पास है उन्होंने मांग की उनका जो मांग है वो मैंने आज पूरी कर दी और कमिश्नर साहब यहाँ पे थे कमिश्नर साहब को भी मैंने विनती की तो कमिश्नर साहब राज्य शासन के पास ये प्रस्ताव भेज देंगे और राज्य शासन के पास प्रस्ताव भेजने के बाद उसे जो है प्रस्ताव रद्द करने की जो भूमिका है ये सत्ताधारी पार्टी का विधायक होने के नाते मैं कर रहा हूँ और पूरा का पूरा जल्दी से जल्दी वो प्रस्ताव रद्द कर देंगे अशाच <laughs> नवनवीन बातम्या पाहण्याकरता महाराष्ट्र न्यूज नेटवर्क चॅनलला सबस्क्राईब करा लाईक करा आणि तुमच्या काय प्रतिक्रिया असतील तर आम्हाला जरूर कळवा नमस्कार जय महाराष्ट्र